ये ले perfect dessert. I got her FIVESOME. Got it from there. Are you kidding me? No. आज I got it. Let it go. सब छोड़ दे. अच्छा तो तू भी कर लेता ना माँ और बाबा के सामने लेट इट गो. अब हर ज्ञान की डेली लिमिट होती है ना. आज का मेरा लेट इट गो हो गया था. अच्छा अगर तुझे ईला इतनी पसंद है now don't you try and be nice to her. तुझे अच्छी लगेगी वो. She's fun. We'll be fine. लेकिन बाबा वायलिन सही बजाते हैं. हाँ यार. वो तो है. Beautiful.